Hi friends, myself Deepak Kumar Bhola, Senior Physics Faculty, Head Office, CLC Sikar. Today we will discuss the Neet 2019 का physics paper. We will particular code S6 के बारे में अपन paper discuss करेंगे. इसमें पहले question number 136. ये question heat से related है. In which of the following process heat is neither absorbed nor released by a system? As you know, in isobaric process, we know that P is equal to constant, and in isochoric process, volume V is equal to constant. Or आप जानते हो isothermal process में temperature constant होता है, T is equal to constant. Now adiabatic process में heat ना तो supply की जाती है, ना ही release होती है, means net del Q is zero. So correct answer is fourth. Okay, next. Next question, question number 137, ये electrostatic से related है. Two point charge A and B having charge Q and minus Q respectively. इस type से आपको two charge given है, Q and minus Q. A and B. इस पे charge value आपको plus Q and minus Q given है. Plus Q and minus Q. आपसे कहा force acting between them is F. If 20% charge of A is transferred to B. Means इसका A का 20% charge B पर हम transfer कर रहे हैं, तो इसपे charge value हो जाएगी 3q/4 and यहाँ पे कोई two charge इसमें add होगा q/4, जिससे ये value जाएगी -3q/4. ठीक है? Now we know that force is proportional to the q1 into q2. तो इनका जो product हम करेंगे 9/16, means force value 9/16 times हो जाएगी. Okay? तो यहाँ पे correct answer is fourth option, 9f/16. Okay, fourth answer is correct. Okay, now next question. Next question, a hollow metal sphere of radius r is uniformly charged. The electric field due to sphere at a distance r from center. ये हम जानते हैं, ये एक electrostatic relation, ये question electrostatic का ही है. यहाँ पे आप जानते हो कोई भी solid sphere given है, solid sphere के inside में field value zero होती है, E in is equal to 0 and E out की value है, it is proportional to the 1/r². E out is proportional to the 1/r². Thus fourth answer is correct. 0 at r increase for r less than r and decreases as r increase for r is greater than r. Okay, fourth answer is correct. Now next question. Question number 139 is simple. Error से related question से, question इसमें आपको A, B, C, D for elements है, for quantities in the percentage error given है, 1%, 2%, 3% and 4%. और आप समझा है, maximum percentage error in X. According to this given equation, we can say that percentage error in X equal to, यहाँ पे A पे power 2 है, power front में जाएगी, twice of percentage A plus B power half, half of percentage B, then C पे power 1/3, 1/3 power percentage C and fourth thrice of percentage D. ठीक है? Now values को input करेंगे 1%, 2%, 3% and 4%. Finally we get 16% correct answer. Means fourth option is correct. Okay? Next question. Next question 140, electric circuit से related है और काफी थोड़ा conceptual question है, typical नहीं कर सकते, एक simple सा conceptual question है. यहाँ पे आप समझते हैं किसमें given है, in circuit shown below reading of voltmeter and ammeter. यहाँ पे voltmeter ammeter के बारे में हमें कोई condition given नहीं है, इनको हम ideal मानेंगे. Ideal means voltmeter का resistance infinity and ammeter का resistance zero. Okay, अब first circuit में voltmeter हम देख रहे हैं, voltmeter is 10 ohm के across potential difference measure कर रहा है एंड अमीटर सर्किट में करंट वैल्यू मेजर कर रहा है. तो यहां पे आप देखते हो आई, फर्स्ट सर्किट में आई इज इक्वल टू नेट वोल्टेज अपॉन नेट रेजिस्टेंस. नेट वोल्टेज इज 10 वोल्ट एंड रेजिस्टेंस इज 10 ओम, मींस करंट इज 1 एंपियर. करंट इज 1 एंपियर इन फर्स्ट सर्किट एंड वोल्टेज V इज इक्वल टू आई आर के अकॉर्डिंग आप देखते हो करंट इज 1 एंपियर एंड रेजिस्टेंस इज 10 ओम, मींस नेट वोल्टेज इज 10 वोल्ट. Means reading of voltmeter is 10 volt and reading of
ammeter is 1 ampere. In next circuit, यहाँ पे voltmeter ideal है, means यहाँ पे as open path work करेगा, because का resistance infinity है. Okay, open path means 10 ohm में current जाएगा ही नहीं. Okay, 10 ohm में कोई current नहीं जाएगा, means यहाँ पे ये 10 volt की battery है, यहाँ से current start होगी केवल इस only 10 ohm में ही rotate होगा. Means ये भी second circuit भी just like a first circuit ही behave कर रहा है. Means second circuit में because यहाँ पे current only 10 ohm में flow रहा है. ये next नीचे वाला 10 ohm open path के work कर रहा है. ठीक है, तो यहाँ भी आप देखो इसमें करंट केवल जीरो है. यहाँ पे जो करंट से फर्स्ट सर्किट में होगी करंट आई, वही करंट यहाँ से फ्लो होगी इस 10 ओम से, इस 10 ओम में करंट जीरो. ठीक है, तो सेकंड सर्किट भी जस्ट लाइक फर्स्ट सर्किट को बिहेव कर रहा है. तो इसलिए आप देखते हो सेकंड सर्किट के अंदर भी अमीटर की रीडिंग 1 एम्पियर एंड वोल्ट में रीडिंग आपको 10 वोल्ट ही ऑप्टर होगी. मींस फाइनल करेक्ट आंसर इज फर्स्ट ऑप्शन, V1 इज इक्वल टू V2 एंड I1 इज इक्वल टू I2. ओके डियर, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, ये वर्क से रिलेटेड है. अ फोर्स F इज इक्वल 20 प्लस 10 y एक्ट ऑन ए पार्टिकल इन y डायरेक्शन. ठीक है, एक वेरिएबल फोर्स गिवन है इन न्यूटन, y F इज इन न्यूटन एंड y इज इन मीटर. वर्क डन बाय दिस प्रोसेस टू मूव द पार्टिकल फ्रॉम y इज इक्वल टू 0 टू y इज इक्वल टू 1 मीटर. ये रिलेटेड वर्क का क्वेश्चन है जो कि वेरिएबल फोर्स से रिलेटेड है. इसको हम डायरेक्ट इंटीग्रेशन से सॉल्व कर सकते हैं. आप जानते हो वर्क डन इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ F dy लिमिट इज फ्रॉम y1 टू y2. यहां पे आपको लिमिट गिवन है y1 टू y2 इज 0 टू 1 एंड वैल्यू ऑफ फोर्स इज 20 प्लस 10y dy. ओके, तो इसको आप इंटीग्रेट करके सॉल्व करोगे, फाइनली आंसर आपको 25 जूल ऑप्टन होगा. मींस फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट. ओके डियर, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन At a point A on Earth's surface, the angle of dip del is equal to plus 25 degree and B on Earth's surface, the angle of dip is minus 25 degree. We can interpret that. ये Earth magnetic field से related question है. यहाँ पे dip angle A point पे आपको positive and B point पे आपको negative given है. ठीक है? मिस इस type से आप जानते हो ये Earth. इस type से Earth का जो हम देखते हैं North Pole and South Pole. मिस यहाँ पे जो अर्थ जो मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड ऑफ अर्थ मैग्नेटिक फील्ड इट स्टार्ट्स फ्रॉम साउथ पोल टू नॉर्थ पोल. साउथ पोल टू नॉर्थ पोल मींस आप इसके जो अपर हेमिस्फीयर है मींस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में यहाँ पे डिप एंगल की वैल्यू पॉजिटिव फॉर्म में आपको ऑप्शन होगी डी दैट थीटा इज इक्वल टू पॉजिटिव एंड डाउन साइड में आपको डिप एंगल नेगेटिव ऑप्शन होगा. तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं A point कहां पे लाई कर रहा है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, एंड B point कहां पे लाई कर रहा है, साउदर्न हेमिस्फीयर में. ओके, मींस करेक्ट आंसर इसके अकॉर्डिंग हम देख लेंगे, A इज इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, B इज इन साउदर्न हेमिस्फीयर. मींस करेक्ट आंसर इज A, फर्स्ट ऑप्शन A इज लोकेटेड द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर एंड B इज इन साउदर्न हेमिस्फीयर. ओके, फर्स्ट आंसर इज करेक्ट. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन 43. बॉडी ए ऑफ मास 4m मूविंग विद स्पीड u कोलाइड्स विद अनदर बॉडी बी ऑफ मास 2m एट रेस्ट. द कोलिजन इज हेड ऑन एंड इलास्टिक इन नेचर. आफ्टर द कोलिजन द फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी लॉस्ट बाय कोलाइडिंग बॉडी ए इज. मींस आपको ए एंड बॉडी का मास, बी की बॉडी का मास गिवन है, कोलिजन इलास्टिक फॉर्म में गिवन है. आपको आफ्टर कोलिजन बॉडी ए का परसेंटेज एनर्जी लॉस फाइंड करना है, फ्रैक्शन लॉस. तो उसको कैसे फाइंड करेंगे, इसको फाइंड करने के लिए आप देखिए पहले इनको डायग्राम के थ्रू अपन समझें. मास ए 4m, बॉडी ए का मास आपको गिवन है 4m, वेलोसिटी इज u, बी बॉडी मास 2m, ये आपको रेस्ट कंडीशन में गिवन है, एंड आफ्टर कॉलिजन वेलोसिटी ऑफ ए इज v1 एंड वेलोसिटी ऑफ B is V2. Okay, सबसे पहले आप अप्लाई करेंगे मोमेंटम कंजर्वेशन. मोमेंटम कंजर्वेशन अकॉर्डिंग मींस P initial is equal to P final 4m into u plus 0 is equal to 4m into V1 plus 2m into V2. Okay, m cancel.
2 से भी डिवाइड कर दें इक्वेशन को, मींस 2 टाइम्स ऑफ u इज इक्वल टू 2v1 प्लस v2, इक्वेशन नंबर 1। सेकंड इक्वेशन, अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स लॉ ऑफ कोलिजन, u माइनस 0 इज इक्वल टू v2 माइनस v1, इक्वेशन नंबर 2। अब इस इक्वेशन से हम फाइंड करें वैल्यू ऑफ v1, तो आप दोनों इक्वेशन को ऐड करके इक्वेशन प्लस 1 एंड 2, ये हो जाएगा 3u इज इक्वल टू v2, सॉरी यहां पे हम इसको माइनस करें इक्वेशन को, इक्वेशन 1 माइनस 2, इक्वेशन 1 माइनस 2 मींस 2u माइनस u इज u इज इक्वल टू v2 से v2 कैंसिल, ये वैल्यू होगी 3 टाइम्स ऑफ v1 मींस v1 इज इक्वल टू u/3 मींस वेलोसिटी ऑफ फर्स्ट पार्टिकल After collision is u/3. Now kinetic energy of A, initial kinetic energy of A is half m, m is 4m and u square. Initial kinetic energy of A, and final kinetic energy of A is half mass is 4m and velocity is v1 means u/3 square. क्लियर? अब यहां पे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ये वाली तो हो गई ट्वाइस ऑफ एम यू स्क्वायर मींस इनिशियल काइनेटिक एनर्जी ऑफ ए एंड फाइनल काइनेटिक एनर्जी ऑफ 2 से 2 4 कैंसिल मींस 2/9 एम यू स्क्वायर, 2/9 एम यू स्क्वायर। नाउ के फ्रैक्शन ऑफ के लॉस, फ्रैक्शन लॉस हम फाइंड करें मींस डेल्टा के अपॉन के इनिशियल, डेल्टा के अपॉन के इनिशियल मीन्स डेल्टा के मीन्स इनिशियल माइनस फाइनल मीन्स 2 माइनस 2 बाई 9 अपॉन इनिशियल वैल्यू इज 2। तो आपको सॉल्व कर सकते हैं 18 माइनस 2 16 बाई 9 अपॉन 2 मीन्स फाइनल आंसर इज 8/9 मीन्स फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144, इंक्रीज इन टेम्परेचर ऑफ अ गैस फिल्ड इन कंटेनर वुड लीड टू, मींस कोई भी एक फिक्स कंटेनर गिवन है आपसे, अगर उसका टेम्परेचर हम राइज करें, टेम्परेचर राइज करने पे बच्चों की आरएमएस वेलोसिटी इंक्रीज जाएगी, आरएमएस वेलोसिटी इंक्रीज जाएगी, जिसकी वजह से एन इंटरनल एनर्जी मींस काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज इन इट्स काइनेटिक एनर्जी, ओके इंक्रीज इन इट्स काइनेटिक एनर्जी मींस फोर्थ आंसर इज करेक्ट, मींस की काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीमेंट हो जाएगा ड्यू टू आरएमएस वेलोसिटी मींस फोर्थ आंसर इज करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 145, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग एक्ट्स एज अ सर्किट प्रोटेक्शन डिवाइस, हम जानते हैं ये फ्यूज वायर का हम यूज करते ही घरों में, ठीक है, कोई भी सर्किट गिवन है सर्किट के सीरीज कॉम्बिनेशन में फ्यूज वायर का यूज किया जाता है ताकि हाई अमाउंट ऑफ करंट अगर सर्किट में एंटर करे तो पहले फ्यूज वायर सडनली मेल्ट होके कंप्लीट सर्किट को प्रोटेक्ट कर सकता है, ठीक है, इसलिए फोर्थ इसमें सेकंड ऑप्शन फ्यूज वायर इज करेक्ट आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 146, पिक द रॉन्ग आंसर इन कॉन्टेक्स्ट विद रेनबो, मींस रेनबो से हमें रिलेटेड बताना है कौन सा ऑप्शन यहाँ पे रॉन्ग है। ओके, फर्स्ट ऑप्शन, एन ऑब्जर्वर कैन सी अ रेनबो व्हेन हिज फ्रंट इज टुवर्ड्स द सन, यह हम जानते हैं फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे रॉन्ग है बिकॉज रेनबो का जो फॉर्मेशन होता है अपोजिट साइड ऑफ सन होता है, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे रॉन्ग को शो कर रहा है। चलो फिर भी एक बार सेकंड थर्ड फोर्थ को भी एक बार चेक कर लें, रेनबो इज कंबाइंड इफेक्ट ऑफ डिस्पर्जन रिफ्लेक्शन एंड रिफ्लेक्शन ऑफ सनलाइट, जैसे हम जानते हैं रेनबो फॉर्मेशन में दो टाइप के होते हैं रेनबो, प्राइमरी एंड सेकेंडरी रेनबो, दोनों रेनबो में कंबाइंड इफेक्ट ऑफ डिस्पर्जन भी होता है रिफ्लेक्शन भी एंड रिफ्लेक्शन। ओके, मीन सेकंड इज करेक्ट। थर्ड, व्हेन द लाइट रे अंडरगो टू इंटरनल रिफ्लेक्शन इन वाटर ड्रॉप अ सेकेंडरी रेनबो इज फॉर्म्ड, यस करेक्ट है, सेकेंडरी रेनबो में टू टाइम्स इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा होता है। फोर्थ ऑप्शन, द ऑर्डर ऑफ कलर इज रिवर्स इन सेकेंड रेनबो, जैसे हम जानते हैं प्राइमरी रेनबो का जस्ट रिवर्स ऑर्डर हमें सेकेंडरी रेनबो में ऑप्शन होता है, मीन्स हम यहाँ पे फर्स्ट को टिक करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, इन डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट व्हेन लाइट ऑफ वेवलेंथ इज 4000 नैनोमीटर वाज यूज्ड,
The angular width of first minima formed on screen placed 1 meter away was found to be 0.2 degree. What will be the angular width of first minima if entire experimental apparatus is immersed in water? ठीक है, मिस यहाँ पे फर्स्ट मिनिमा की पोजीशन की बात कर रहा है, तो हम जानते हैं जो एंगुलर विड्थ या फर्स्ट पोजीशन है थीटा इज प्रोपोर्शनल टू दी 1 अपॉन म्यू, म्यू के इनवर्सली पोर्शन होता है। तो यहाँ से आप देखते हो म्यू, म्यू आपको 4/3 टाइम 4/3 गिवन है, वी म्यू की वैल्यू मिस थीटा डैश इज इक्वल टू 0.2 डिग्री, 0.2 डिग्री अपॉन 4/3 मीन्स करेक्ट आंसर इज 0.15 डिग्री, मीन्स फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अ सिलेंड्रिकल कंडक्टर ऑफ रेडियस आर इज कैरिंग अ कॉन्स्टेंट करंट, द प्लॉट ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड बी विद डिस्टेंस डी फ्रॉम द सेंटर ऑफ कंडक्टर इज करेक्टली रिप्रेजेंट बाय द फिगर। तो बेटा ये क्वेश्चन ACL से रिलेटेड है, एम्पियर सर्किटल लॉ। एम्पियर सर्किटल लॉ में हम सॉलिड कंडक्टर, सॉलिड कंडक्टिंग सिलेंडर के लिए मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करते हैं। ये सॉलिड कंडक्टर है, इसके इनसाइड, इनसाइड में मैग्नेटिक फील्ड है बी इन, बी इन इज प्रोपोर्शनल टू दी आर, एंड बी आउट, बी आउट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू दी आर। इस टाइप से आपको अपना होता है, मीन्स इनसाइड द सिलेंडर ग्राफ विल बी लीनियर एंड आउटसाइड द ग्राफ विल बी हाइपरबोलिक, जो कि आपको फर्स्ट ऑप्शन में गिवन है, मीन्स फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, द रेडियस ऑफ सर्किल द पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन इनिशियल पोजिशन एंड सेंस ऑफ रिवॉल्यूशन आर इंडिकेटेड इन द फिगर। मीन्स आपको यहाँ पे एक पार्टिकल की इन्फॉर्मेशन गिवन है, इस टाइप से सर्कुलेट हो रहा है, वाई प्रोजेक्शन ऑफ रेडियस वेक्टर ऑफ रोटेटिंग पार्टिकल पी इज, इसका हमें वाई पोजिशन वेक्टर फाइंड करना है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो उसमें रेडियस आर की वैल्यू 3 गिवन है, जो कि इस पार्टिकल के प्रोजेक्शन के एम्पलीट्यूड को शो कर रही है, मीन्स हियर एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड इज 3 मीटर, एम्पलीट्यूड इज 3 मीटर। ओके, मीन्स फर्स्ट और सेकेंड पॉसिबल आंसर है। एक बार अपन ओमेगा भी चेक कर लें, इसमें ओमेगा आपको टाइम पीरियड की इन्फॉर्मेशन गिवन है, टी इज इक्वल टू 4 सेकेंड, यू नो दैट ओमेगा इज इक्वल टू 2 पाई अपॉन कैपिटल टी, एंड हियर टी इज 4 सेकेंड, टी इज 4 सेकेंड मीन्स पाई बाई 2, ओमेगा इज इक्वल टू पाई अपॉन टी, टी इज 4 सेकेंड, दैट इज ओमेगा इज इक्वल टू पाई बाई 2। अभी इन्फॉर्मेशन ए इज इक्वल टू 3 एंड ओमेगा इज इक्वल टू पाई बाई 2, ये दोनों इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पे देखते हैं। देखो इस जगह आपको सेकेंड ऑप्शन दिख रहा है, एम्पलीट्यूड 3 एंड ओमेगा पाई बाई 2, इन्फॉर्मेशन आपको सेकेंड ऑप्शन में क्लियर दिख रही है, मीन्स करेक्ट आंसर इज सेकेंड। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 150, अ कॉपर रॉड ऑफ 88 सेंटीमीटर एंड एन एल्युमिनियम रॉड ऑफ अननोन लेंथ हैव देयर इंक्रीज इन लेंथ इंडिपेंडेंट ऑफ इंक्रीज इन टेम्परेचर, द लेंथ ऑफ एल्युमिनियम रॉड इज। अब बच्चों यहाँ पे टेम्परेचर के बारे में क्लियर इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है, मीन आपसे कह रहा है टू रॉड्स गिवन है, एक कॉपर रॉड एल्युमिनियम रॉड, मीन दोनों में हम टेम्परेचर में जो इंक्रीमेंट कर रहे हैं, इंक्रीमेंट इन टेम्परेचर की वजह से दोनों में सेम इंक्रीमेंट इन लेंथ आपको ऑप्टेन हो रहा है। तो आप फॉर्मूला जानते हैं, इंक्रीमेंट इन लेंथ डेल्टा एल इज इक्वल टू एल अल्फा टी, एल अल्फा टी। तो यहाँ पे हमें मानना पड़ेगा कि दोनों रोड्स में सेम अमाउंट में टेम्परेचर हमने इंक्रीज किया है, सेम टाइम सेम टेम्परेचर अमाउंट में इंक्रीज किया है, एंड डेल्टा एल की वैल्यू आपको इक्वल गिवन है, डेल्टा एल इज इक्वल, एंड हियर टाइम सॉरी टेम्परेचर में इंक्रीमेंट दोनों में सेम कंसिडर करना पड़ेगा। वैसे तो इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है, बट हमें इसको इक्वल इंक्रीमेंट इन टेम्परेचर यूज करेंगे, मीन्स L1 alpha 1 is equal to L2 alpha 2. L1 alpha 1 is equal to L2 alpha 2. तो यहाँ से आपसे पूछा है find out the length of aluminium rod. Means L2 में find करना है. तो L2 is equal to L1 alpha 1 upon alpha 2. ठीक है? यहाँ values put करोगे तो सर correct answer आपको second option होगा. Means 68 centimeter. Okay? Okay. Hello everyone. I am Kishan Singh Rathore, physics faculty, CLC Sikar, head office. और अब हम पेपर डिस्कस कर रहे हैं नीट 2019 कोड S6 और क्वेश्चन नंबर 136 से 180 फिजिक्स का पेपर है, उसमें हम क्वेश्चन ले रहे हैं क्वेश्चन नंबर 151 व्हाट इट सेज, ए मास एम इज अटैच्ड टू ए थिन वायर एंड रिल इन अ वर्टिकल सर्कल, द वायर इज मोस्ट लाइकली टू ब्रेक व्हेन। तो हमसे पूछा है कि अगर एक पार्टिकल
अगर सर्कल में वर्टिकल सर्कल में रिवॉल्व कर रहा है तो उसके टूटने के सबसे ज़्यादा चांस कहाँ है? तो हम जानते हैं कि जब बॉटम ऑफ पॉइंट पे होता है तो सपोज उसका वेलोसिटी वी है तो उसके एफबीडी के अकॉर्डिंग एमजी किधर लगेगा? डाउनवर्ड टेंशन लगेगा अवे फ्रॉम द बॉडी अपवर्ड सेंटर की ओर। तो नेट फोर्स जो सेंटर की ओर लग रहा है वो कितना लग रहा है? टी माइनस एमजी। और जो सेंटर की ओर लग रहा है वो क्या है? वो सेंट्रिपिटल फोर्स है। तो उसका मैग्नीट्यूड एमवी स्क्वायर बाय एल के इक्वल होना चाहिए, वेयर एल इज द लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग। सो टी इज व्हाट? टी इज एमजी प्लस एमवी स्क्वायर बाय एल। सो वी कैन सी यहाँ पे जो बॉटम मोस्ट पॉइंट पे जो टेंशन है वो उसकी मैक्सिमम वैल्यू है क्योंकि इसमें ऐड हो चुका है। और मैक्सिमम वैल्यू जब टेंशन की होगी तो स्ट्रिंग इज मोस्ट लाइकली टू ब्रेक। सो फर्स्ट ऑप्शन इज व्हाट? फर्स्ट ऑप्शन इज द मास इज एट द लोएस्ट पॉइंट। तो एग्जैक्टली इट इज करेक्ट कि मास जब लोएस्ट पॉइंट पे है तभी उसके टूटने के चांस सबसे ज्यादा है। तो फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है 152nd। ये मॉडर्न फिजिक्स का क्वेश्चन है और इसमें लिया है एन इलेक्ट्रॉन इज एक्सेलरेटेड थ्रू अ पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ द 10,000 वोल्ट एंड इट्स डे ब्रोगली वेवलेंथ इज व्हाट? सो डे ब्रोगली वेवलेंथ लैम्डा इट इज गिवन बाय द एच बाय पी। ओके एंड पी कैन बी रिटन एज 2 mK इन टर्म्स ऑफ काइनेटिक एनर्जी। ओके और के इज इक्वल टू व्हाट? ईवी। और ई इज द चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड वी इज द पोटेंशियल डिफरेंस। इसको फर्दर थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन फॉर्म में लिखें तो हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला है और जिसमें V हम वोल्ट में रखते हैं, या हम 2 mE और H इन सब का वैल्यू रख चुके हैं और इसके बाद में ये जो वैल्यू आएगी ये एंगस्ट्रॉम में आ जाएगी। सो इट विल बिकम 12.2 × 10⁻¹⁰ मीटर एंड दैट इज होल डिवाइड बाय वोल्टेज। पोटेंशियल डिफरेंस हमें कितना दिया है? पोटेंशियल डिफरेंस हमें दिया है 10,000 वोल्ट। उसका रूट यहाँ ले लेंगे तो उसका रूट आ जाएगा 100। सो इसको हम लिख सकते हैं 12.2 × 10⁻¹² मीटर। सो लैम्डा इज द डी ब्रोगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन। और ये ऑप्शन हम देखें तो हमें ये फोर्थ में मिल रहा है 12.2 × 10⁻¹². सो फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट। नेक्स्ट ओके नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये एक रोटर की प्रॉब्लम है जो सर्कुलर मोशन और मैकेनिक्स ऑफ फ्रिक्शन का एक कॉम्बिनेशन है और इसमें दिया है ए ब्लॉक ऑफ मास 10 kg इज कॉन्टैक्ट अगेंस्ट द इनर वॉल ऑफ द होलो सिलेंडर ड्रम ऑफ द रेडियस 1 मीटर। 1 मीटर का एक ड्रम है और उसके इनर सर्फेस पे 10 kg का ब्लॉक अटैच है। द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द ब्लॉक एंड द इनर वॉल ऑफ द सिलेंडर इज 0.1 और इनका जो कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन भी दे रखा है। मिनिमम एंगुलर वेलोसिटी नीडेड फॉर द सिलेंडर टू कीप द ब्लॉक स्टेशनरी वैन द सिलेंडर इज इन द वर्टिकल एंड द रोटेटिंग अबाउट इट्स एक्सिस। सो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि भैया ये एक सिलेंडर दे रखा है और इस सिलेंडर में इसको इस एक्सिस के अबाउट हम रोटेट कर सकते हैं ओमेगा से और इसकी इनर वॉल पे हमें एक ब्लॉक दे रखा है। अगर हम रोटेट नहीं करेंगे तो ये ब्लॉक ऐसे होगा तो ये नीचे की ओर गिर जाएगा। ठीक है, हम चाहते हैं कि ये नहीं गिरे, उसके लिए ओमेगा कितना होना चाहिए और उसमें भी हमें ओमेगा का मिनिमम वैल्यू पूछा है कि मिनिमम एंगुलर वेलोसिटी कितना है। तो इस क्वेश्चन को हम इनर्शियल फ्रेम से भी कर सकते हैं और नॉन इनर्शियल फ्रेम से भी कर सकते हैं। अगर हम नॉन इनर्शियल फ्रेम में बात करते हैं तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे अपने ऑब्जर्वर को बिठा लेते हैं और इसका एफबीडी बनाते हैं। तो एफबीडी में एमजी किधर लगेगा? नीचे। जब एमजी नीचे लगेगा तो मोशन की टेंडेंसी नीचे होगी तो फ्रिक्शन को हम ऊपर की ओर दिखा देंगे और एक सेंट्रिफ्यूगल फोर्स बाहर की ओर लगेगा जो कि होगा एम आर ओमेगा स्क्वायर, जहाँ आर इसका रेडियस है। और अंदर की ओर जब ये इसको कांटेक्ट में आएगा तो अंदर की ओर क्या लगेगा? नॉर्मल रिएक्शन। तो ये इसका कंप्लीट एफबीडी हो गया, जहां ये बेसिकली सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है। ओके नाउ ये जो ऑब्जर्वर है ये जब इस ब्लॉक को देखेगा तो वो देखेगा कि ये ब्लॉक रेस्ट में है। ठीक है, अगर ये रेस्ट में है तो हमें सारे फोर्स बैलेंस ही करने हैं। तो एन किसके इक्वल हो जाएगा? एम हो जाएगा एम आर ओमेगा स्क्वायर के इक्वल और वर्टिकल में एफ जो हो जाएगा एम जी के इक्वल हो जाएगा। अब चूंकि ब्लॉक रेस्ट में है तो स्लिप नहीं कर रहा है, स्लिप नहीं कर रहा है तो जो फ्रिक्शन है वो स्टैटिक है और अगर फ्रिक्शन स्टैटिक होता है तो उसका वैल्यू कितना होता है? लेस देन इक्वल्स टू म्यू एन। सो प्लेस द वैल्यू ऑफ फ्रिक्शन एंड नॉर्मल। फ्रिक्शन कितना है? एम जी, दैट इज म्यू, एन इज वॉट? एम आर ओमेगा स्क्वेयर, एम से एम कैंसल, ओमेगा इज वॉट? ओमेगा इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू जी अपॉन म्यू आर और ये रूट में ले लिया। तो ओमेगा का वैल्यू या तो इतना हो या इससे क्या हो? ज्यादा हो। या तो इतना हो या इससे ज्यादा हो, मतलब कम से कम इतना तो हो। तो कम से कम इतना हो तो ओमेगा मिनिमम के लिए हम इक्वल का साइन ले लें। सो ये वैल्यू यहाँ प्लेस करते हैं। जी हमको 10 दे रखा है, जी 10, म्यू 0.1 और आर कितना है? 1। सो इट इज व्हाट? 10। सो 10 ओमेगा है तो रेडियन पर सेकेंड और हम देख रहे हैं फर्स्ट ऑप्शन इज 10 रेडियन पर सेकेंड। नेक्स्ट प्लीज। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन जो है
वो ग्रेविटेशन का प्रॉब्लम है और 154 नंबर का प्रॉब्लम, इसमें कहा है बॉडी ऑफ वेट 200 न्यूटन ऑन द सरफेस, ओके दिस वन इज ए एंड इट शुड बी एस, सो इट इज सरफेस ऑफ द अर्थ एंड हाउ मच विल इट वेट हाफ वे डाउन टू द सेंटर ऑफ द अर्थ। सो सरफेस पे तो हमें इसका वेट दे रखा है, तो सरफेस पे जी हमें मालूम होता है, और ये रहा इसका सेंटर, ओके और हाफ वे डाउन टू द सेंटर, यहां से हम यहां आ गए, ये r है और यहां से ये r by 2, ओके और ये भी r by 2, ओके और ये हमारा d ले लेते हैं, तो हमारे पास फॉर्मूला है g dash is equal to g 1 minus d by r। तो इसी ये जो g dash लिखा है ये हमने यहां लिखा है, और ये जो g है ये कहां पे सरफेस पे, और d कहां से, d सरफेस से हम कितना नीचे आ चुके हैं, तो सरफेस से हम r by 2 नीचे आ चुके हैं, तो यहां पे अगर r by 2 प्लेस कर ले तो r से r कैंसिल 1 by 2 रहेगा, 1 माइनस 1 बाई 2 दैट इज वॉट g बाई 2 हमें एग्रीगेट मिल जाएगा। ये कब मिलेगा, जब हम d का वैल्यू कितना रखेंगे r बाई 2। तो ग्रेविटी हाफ हो गई है और हम जानते हैं कि वेट कितना होता है, वेट होता है mg, और m तो क्वांटिटी ऑफ मैटर दैट इज मास दैट इज नॉट गोइंग टू चेंज एंड g इज चेंजिंग एंड g बिकम्स हाफ, दैट्स व्हाई वेट इज ऑल्सो बिकम्स हाफ एंड व्हाट वी हैव द वेट, हमारे पास वेट था कितना 200 न्यूटन और अब वो हो जाएगा 100 न्यूटन, हाफ हो जाएगा। सो सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट। ओके नेक्स्ट नेक्स्ट का है 155th क्वेश्चन, एवरेज वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल एग्जीक्यूटिंग SHM इन वन कंप्लीट वाइब्रेशन इज, तो SHM का प्रॉब्लम है सिंपल हार्मोनिक मोशन का, और इसमें कहा है कि एवरेज वेलोसिटी इन अ वन कंप्लीट वाइब्रेशन, यू सी वन कंप्लीट वाइब्रेशन में पार्टिकल यहां से चलता है, सपोज ये मीन पोजिशन है, ये प्लस ए है और ये माइनस ए है, पार्टिकल यहां से चल के वापस यहां आएगा, तो जिस पॉइंट से चला था उसी पॉइंट पे आ गया, दैट मीन डिस्प्लेसमेंट जीरो, और डिस्प्लेसमेंट अगर जीरो है तो एवरेज वेलोसिटी का क्या फॉर्मूला है, एवरेज वेलोसिटी इज नथिंग बट डिस्प्लेसमेंट, ओके डिवाइडेड बाय टाइम, ओके डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया जीरो, तो एवरेज वेलोसिटी इज ऑल्सो जीरो, सो सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट। ओके नेक्स्ट प्लीज, सो ये जो प्रॉब्लम है सर्कुलर मोशन का प्रॉब्लम है, इसमें क्या दिया, टू पार्टिकल ए एंड बी आर मूविंग इन द यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन इन द कॉन्सेंट्रिक सर्कल ऑफ द रेडियाई आर ए एंड आर बी विद द स्पीड वी ए एंड वी बी, दो पार्टिकल दे रखे हैं, दोनों का रेडियस दे रखा है, दोनों का वेलोसिटी दे रखा है, एंड देन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है मतलब स्पीड पूरे टाइम कॉन्स्टेंट है, एंड देयर टाइम पीरियड ऑफ द रोटेशन इज सेम, सो हियर इज द की पॉइंट, टाइम पीरियड तो सेम दे ही दिया है भैया, इसका ए का और बी का दोनों का टाइम पीरियड क्या दे दिया है, सेम दे दिया, एंड द रेशियो ऑफ द एंगुलर स्पीड ऑफ ए टू बी, जब टाइम पीरियड सेम है तो ओमेगा इज इक्वल्स टू 2 पाई बाय टी, जब टाइम पीरियड सेम है तो ओमेगा भी दोनों का क्या होगा, सेम होगा, तो दोनों का ओमेगा अगर सेम है तो फिर सेकंड ऑप्शन करेक्ट, रेशियो हो जाएगा 1:1। नेक्स्ट प्लीज, ओके यूनिट डायमेंशन का क्वेश्चन देखिए 157 नंबर का, इसमें लिखा है यूनिट ऑफ द थर्मल कंडक्टिविटी इज व्हाट, तो यूनिट ऑफ द थर्मल कंडक्टिविटी अगर हम निकालना है तो सबसे पहले हम फॉर्मूला याद कर लें, फॉर्मूला हमें थर्मल थर्मोडायनेमिक्स मिल जाएगा वहां से हीट से, और डी क्यू बाई डी टी इज थर्मल कंडक्टिविटी को के ले लिया, और हमारे पास में यहाँ पे कितना होता है ये ए थर्मल कंडक्टिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया, एरिया के प्रोपोर्शनल हो गया, लेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया, और ये डेल्टा थीटा इज व्हाट टेम्परेचर डिफरेंस। सो इसी ये जो लिखा है डी क्यू बाई डी टी, पूरा डायमेंशन निकालने की जरूरत नहीं, हम देख रहे हैं हमें यहाँ डब्ल्यू दे रखा है दैट इज वॉट, तो ये तो वॉट हो गया, ठीक है, ये एरिया लेंथ स्क्वायर बाई लेंथ, तो एक लेंथ रह जाएगा ऊपर तो ये लेंथ नीचे आ जाएगा, और डेल्टा थीटा को हम डेल्टा थीटा लिख लें एक बार, ठीक है, तो ये के रह जाएगा, तो यूनिट क्या हो जाएगी वॉट मीटर इनवर्स एंड कैल्विन इनवर्स दैट इज अ यूनिट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी। इसी यहाँ पे मैंने के को वापस चेंज कर दिया है क्योंकि के मैंने यहाँ पे किस में ले लिया है कैल्विन की टर्म्स में ले लिया है, ठीक है, तो ये इसकी यूनिट हो गई, और ये यूनिट हम मैच करें जो हमें कहाँ मिल रही है सेकेंड ऑप्शन में, सो सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट। नेक्स्ट प्लीज, ओके 158 नंबर का क्वेश्चन, जिसमें हमें कहा है पार्टिकल मूविंग विद द वेलोसिटी वी एक्टेड बाय द थ्री फोर्स शोन बाय द ट्रायंगल वेक्टर PQR द वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल वी, देखिए इसमें पार्टिकल वी वेलोसिटी से जा रहा था और उस पर थ्री फोर्स लगाए, नाउ यू सी तीनों जो फोर्स लगे हैं उनके तीनों के वेक्टर डायमेंशन दे रखे हैं, दिस ओके ये डायग्राम में इसमें ऐसे ये डायग्राम को हम ऐसे कर लें पी क्यू और ये आर, ओके ये डायग्राम ऐसे है ये, ठीक है, इसमें क्या दोनों तरफ एरो ले लिए हैं, ये दोनों तरफ एरो नहीं लेना है हमको, इसमें एरो ऐसे लेना है एक इधर और दूसरा इधर से, ओके ये इस तरह से लेना है एरो, ये तीन एरो ऐसे आएंगे, तो तीनों का वेक्टर सम नेट कितना हो जाएगा जीरो,
मालूम है कि अगर थ्री फोर्सेज अगर एक ही ऑर्डर में थ्री फोर्सेज ट्राइंगल में रिप्रेजेंट करते हैं तो उसका नेट फोर्स कितना हो जाता है, जीरो, और नेट फोर्स जीरो है तो नेट एक्सेलेरेशन जीरो, और नेट एक्सेलेरेशन जीरो है तो फिर वेलोसिटी क्या रहेगी, कॉन्स्टेंट रहेगी. सो फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट बिकॉज वेलोसिटी इज नॉट गोइंग टू चेंज. तो इस डायग्राम को हम सही कंसिडर कर लेंगे. 159, the displacement of the particle. You see, second time SHM का question है ना, दो question हो गए SHM से. अभी एक पहला आया था average velocity का, अब एक ये. इसमें दिया है y is equals to some. You see, the displacement of the particle executing the SHM is given by y equals to some a naught plus a sine omega t plus b cos omega t. Okay, and the amplitude of the oscillation. तो हम इसको ये constant का term है, हमने इसको y में से minus कर दिया a naught को, और हमारे पास आ जाएगा a sin omega t plus b cos omega t. ठीक है, इसको हम y dash लिख सकते हैं because this one is a constant term. और ये जो है a sin omega t और b cos omega t, इसका मैक्सिमम वैल्यू, इसका मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगा रूट ऑफ a square plus b square. और जो इसका मैक्सिमम वैल्यू है y का, y डैश का, वही इसका क्या है, एम्पलीट्यूड है. और एम्पलीट्यूड ही हमसे पूछा था, द एम्पलीट्यूड ऑफ द ऑसिलेशन इज गिवन बाय फोर्थ ऑप्शन रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. इसमें हमने ए नॉट कंसीडर नहीं किया है बिकॉज इट इज अ कॉन्स्टेंट टर्म, ऑसिलेटिंग टर्म ये दोनों ही है, यही हमारे जो है इसको एम्पलीट्यूड को डिफाइन करेगी. ओके, सो फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन इज अल्फा पार्टिकल कंसिस्ट ऑफ, वन ऑफ द मोस्ट बेसिक क्वेश्चन कि अल्फा पार्टिकल किससे बना होता है. नाउ अल्फा पार्टिकल इज द हीलियम न्यूक्लियाई, दिस वन इज द हीलियम एटम. हीलियम एटम में से हमने दोनों इलेक्ट्रॉन निकाल दिए तो हीलियम न्यूक्लियस बचा, और हीलियम न्यूक्लियस में होते हैं टू न्यूट्रॉन एंड टू प्रोटॉन. दिस वन इज द हीलियम न्यूक्लियस. सो यू सी थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट. दैट्स इट, थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट. इलेक्ट्रॉन कंसिडर नहीं करना है, दैट विल बिकम एन एटम. ओके, और अल्फा पार्टिकल इज वॉट, हीलियम न्यूक्लियाई. सो थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन जो है 161, ये रे ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है. अच्छा, ये भी बेसिक क्वेश्चन ही है, मतलब अगर जिसने थ्योरी भी पढ़ा है ना तो उसको मालूम होगा कि इसमें क्या है. ए टोटल इन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन व्हेन द एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू द क्रिटिकल एंगल फॉर द पेयर ऑफ द मीडिया इन कॉन्टेक्ट, व्हाट इज द एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन. हमसे कह रहा है कि दो मीडियम है, ये मीडियम वन और मीडियम टू. ओके, और इसमें टी आई आर की बात करनी है, और उसमें भी कहा है कि जब ये थीटा सी के इक्वल है, क्रिटिकल एंगल, एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू थीटा सी, देन व्हाट इज द एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन. वी नो द रिफ्रेक्टेड रे बिकम्स पैरेलल टू व्हाट, सरफेस ऑफ सेपरेशन. सो ये एंगल 90 हो जाएगा. सो सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इज 90 डिग्री. नेक्स्ट प्लीज. ओके, ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो है इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चन है. इन विच ऑफ द फॉलोइंग डिवाइस द एडी करंट इफेक्ट इज नॉट यूज्ड, एडी करंट इफेक्ट यूज नहीं होता है, किस में नहीं होता है. तो देखिए, हम ऑप्शन देख लेते हैं. पहले पहला इलेक्ट्रोमैग्नेट, दूसरा इलेक्ट्रिक हीटर, फिर है इलेक्ट्रिक फर्नेस, फिर है मैग्नेटिक ब्रेकिंग इन ट्रेन. तो ठीक है, अब हम ध्यान से देखें तो मैग्नेटिक ट्रेन, इंडक्शन फर्नेस और इलेक्ट्रोमैग्नेट, इन तीनों में ही मैग्नेटिक फ्लक्स जो होता है टाइम के साथ चेंज होता है, और हम जानते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स जब चेंज होता है तभी तो एडी करंट जनरेट होती है. तो जो सेकंड ऑप्शन है, दैट इज व्हाट, इलेक्ट्रिक हीटर, इलेक्ट्रिक हीटर थर्मल इफेक्ट पे बेस्ड है ना, आई स्क्वायर आर टी से. तो इसमें जो है एडी करंट्स का फंडा यूज नहीं होता है. सो सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट. नेक्स्ट प्लीज. 163, which of the, which color of the light has the longest wavelength? Longest wavelength किसका है? विबग्योर में अगर हम बात करें, ठीक है, ये विजिबल रीजन है, 4000 एंगस्ट्रॉम से लेके 7500 एंगस्ट्रॉम, 4000 एंगस्ट्रॉम से लेके 7500 एंगस्ट्रॉम, ये रेड तक का स्पेक्ट्रम है विजिबल रीजन का. और इधर से इधर जाने पे लैम्डा क्या होता है, इंक्रीज, और लैम्डा इंक्रीज होता है तो इसका मतलब सबसे ज्यादा लॉन्गेस्ट वेवलेंथ किसका है, रेड का. सो थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट, रेड. नेक्स्ट प्लीज. ओके, 164th क्वेश्चन, ए सॉलिड सिलेंडर ऑफ द मास 2 kg एंड रेडियस 4 सेंटीमीटर इज रोटेटिंग अबाउट इट्स एक्सिस एट द रेट ऑफ द 3 rpm, द टॉर्क रिक्वायर्ड टू स्टॉप आफ्टर 2 पाई रिवॉल्यूशन. ओके, तो ये रोटेशन की प्रॉब्लम है, सॉलिड सिलेंडर दे रखा है. ओके, टॉर्क निकालना है, कुछ बेसिक चीजें कैलकुलेट कर लेते हैं. सबसे पहला कैलकुलेट कर लेते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया, I इज इक्वल टू सॉलिड सिलेंडर के लिए कितना है, एम आर स्क्वायर बाई 2. That's it. M कितना दिया है हमको, 2. R कितना दिया है,
4 into 10 to the power minus 2, ये radius है, और divide by 2, और mr square, तो ये कितना हो जाएगा, 16 into 10 to the power minus 4, और unit SI unit में चल रहे हैं हम, ठीक है, तो हमें unit लेने का कोई load नहीं, SI unit, तो ये हमने एक cylinder का moment of inertia calculate कर लिया, फिर हमसे कह रहा है कि ये rotate कर रहा था, किस rate से rotate कर रहा था, इसका omega दे रखा है 3 rpm, so omega is equals to 3 rpm, that is 3 revolution per minute, तो ये रेडियन पर सेकंड में हमने कन्वर्ट किया है, रिवॉल्यूशन के लिए 2 पाई से मल्टीप्लाई कर दिया और मिनट के लिए 60 से मल्टीप्लाई कर दिया रेडियन पर सेकंड, सो इट विल बिकम पाई बाय 10 रेडियन पर सेकंड, तो ये ओमेगा भी हम जो है एसआई यूनिट में ले आए। नाउ क्या पूछा है, टॉर्क इज रिक्वायर्ड टू स्टॉप आफ्टर 2 पाई रिवॉल्यूशन, 2 पाई रिवॉल्यूशन के बाद में इस सिलेंडर को रोकने के लिए कितना टॉर्क चाहिएगा, अगर हमें इसको रोकना है तो ओमेगा फाइनल स्क्वायर, वी कैन यूज दिस इक्वेशन, ओके, ओमेगा फाइनल स्क्वायर इज इक्वल टू ओमेगा इनिशियल स्क्वायर प्लस 2 अल्फा थीटा, ओमेगा फाइनली जब ये रुक गया तो कितना हो जाएगा 0, ओमेगा इनिशियल कितना था इसका पाई बाय 10, इसका स्क्वायर कर लें, और चूंकि हम रोक रहे हैं तो टॉर्क जो है रिटार्डिंग है, तो यहां माइनस यूज कर सकते हैं हम डायरेक्ट कि अल्फा इज रिटार्डिंग, ओके, एंड 2 अल्फा एंड थीटा, थीटा जो है 2 पाई रिवॉल्यूशन, 2 पाई रिवॉल्यूशन, तो 2 पाई रिवॉल्यूशन को वापस आप रेडियन में कन्वर्ट करेंगे तो 2 पाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 पाई का होल स्क्वायर हो जाएगा, ये जो थीटा हमको दिया है ये 2 पाई रिवॉल्यूशन दिया है, और 2 पाई रिवॉल्यूशन को अगर हम रेडियन में कन्वर्ट करेंगे तो 2 पाई इंटू 2 पाई, ओके, सो दैट इज व्हाट 4 पाई रेडियन, इसको सॉल्व कर लेंगे, पाई स्क्वायर से पाई स्क्वायर कैंसिल, 2 टू द 4, 4 टू द 8, तो अल्फा इज इक्वल टू सम 1 बाय 8, 800, ये अल्फा आ गया, ये भी ऐसा ही में आ गया। अब हमसे क्या पूछा था, टॉर्क, देखिए पहले हमने आई कैलकुलेट किया, फिर हमने ओमेगा हमको गिवन था उसका हमने यूनिट चेंज किया, और फिर हमने अल्फा कैलकुलेट किया, अब हमसे टॉर्क पूछा है, सो टॉर्क टॉ इज इक्वल टू व्हाट आई अल्फा, ओके, आई इज व्हाट, आई इज हियर 16 इनटू 10 टू द पावर माइनस 4 एंड दैट इज मल्टीप्लाइड बाय अल्फा, और अल्फा कितना दिया है 1 बाय 800, सो फर्दर इसको सॉल्व करते हैं तो ये कितना हो जाएगा 2 इनटू 10 टू द पावर माइनस 6, यूनिट ऐसा ही का 2 इनटू 10 टू द पावर माइनस 6, दैट इज व्हाट थर्ड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट, so a little bit lengthy calculation but easy one, next please, one 65th question, again ye question dekhiye, ionized hydrogen atom in the alpha particle with the same momenta and are perpendicular to a constant magnetic field, the ratio of their radii of their path will be, isme magnetic field mein particle enter kar rahe hain, तो परपेंडिकुलर एंटर करते हैं तो रेडियस कितना होता है, रेडियस होता है mv by qb, mv को हम क्या लिख सकते हैं p by qb, अब हमसे कहा है कि मोमेंटा दोनों का क्या है इक्वल और मैग्नेटिक फील्ड भी दोनों का क्या है सेम, तो फिर r जो होगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके q के, अगर हम r हाइड्रोजन बाय r अल्फा पार्टिकल की बात करेंगे तो हमें चार्ज का रेशियो ही चाहिए, आयनाइज हाइड्रोजन, आयनाइज हाइड्रोजन में चार्ज कितना ले लेंगे, आयनाइज हाइड्रोजन के लिए चार्ज इलेक्ट्रॉन का चार्ज यूज हो जाएगा ठीक है मैग्नीट्यूड में, और हीलियम के लिए दैट इज अल्फा पार्टिकल के लिए, अल्फा पार्टिकल के 1 बाई 2 ई यूज हो जाएगा ठीक है, अल्फा पार्टिकल का चार्ज 2 प्लस 2 ई और उसका प्लस ई, सो रेशियो कितना आ जाएगा 2:1 एंड 2:1 इज द थर्ड ऑप्शन, सो थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट। गुड इवनिंग एवरीवन, मैं जगसीर सिंह फिजिक्स फैकल्टी एट CLC सिक्कर, आज हम नीट 2019 का जो पेपर हुआ है आज उसके बारे में उसका सॉल्यूशन कर रहे हैं, आज हम कोड S6 का सॉल्यूशन करेंगे जिसमें फिजिक्स के क्वेश्चन 136 से 180 तक है, हम डिस्कस करेंगे 166 क्वेश्चन में, देखिए क्या है क्वेश्चन पहले देखें, व्हेन एन ऑब्जेक्ट इज शॉट फ्रॉम द बॉटम ऑफ ए लॉन्ग स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन केप्ट एट एन एंगल 60 डिग्री विद हॉरिजॉन्टल, इट कैन ट्रेवल ए डिस्टेंस x1 अलोंग द प्लेन, बट व्हेन द इंक्लाइनेशन इज डिक्रीज टू 30 डिग्री एंड द सेम ऑब्जेक्ट इज शॉट विद द सेम वेलोसिटी, इट कैन ट्रेवल x2 डिस्टेंस, देन x1 रेशियो x2 विल बी, ये क्वेश्चन काइनेमेटिक्स का है, स्टॉपिंग डिस्टेंस का क्वेश्चन है, मान लीजिए आपके पास कोई भी इंक्लाइंड प्लेन है उस पर आप किसी बॉडी को वी वेलोसिटी से प्रोजेक्ट करते हैं, तो उस केस में बॉडी द्वारा ट्रेवल डिस्टेंस जो होगी वो क्या हो जाएगी, एक्स इक्वल टू वी स्क्वायर बाय 2a, और इसका एक्सेलरेशन क्या रहेगा, डाउनवर्ड रहेगा, कितना होगा, जी साइन थीटा, तो आप लिख सकते हैं वी स्क्वायर बाय 2g साइन थीटा, आप कह सकते हैं कि x इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा किसके, साइन थीटा के,
तो आपके पास x1 by x2 क्या हो जाएगा, sin theta 2 by sin theta 1. आपको theta 2 यहां पर दिया है 30 डिग्री और initially एंगल दिया था आपको 60 डिग्री. sin 30 की वैल्यू आपके पास क्या रहेगी, 1 by 2, और sin 60 की वैल्यू क्या होगी, root 3 by 2. तो correct answer आपके पास क्या आ जाएगा, 1 by root 3. तो correct option आपके पास क्या होगा, इसका first होगा. okay, next question देखिए. नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है 167. ए पैरेलल प्लेट कैपेसिटर ऑफ कैपेसिटेंस 20 माइक्रोफैरड इज बीइंग चार्ज्ड बाय ए वोल्ट सोर्स व्हिच पोटेंशियल इज चेंजिंग एट द रेट ऑफ 3 वोल्ट पर सेकंड. द कंडक्शन करंट थ्रू द कनेक्टिंग वायर एंड द डिस्प्लेसमेंट करंट थ्रू द प्लेट्स ऑफ द कैपेसिटर वुड बी रेस्पेक्टिवली. देखिए, जब भी आप किसी कैपेसिटर को चार्ज करते हैं, ये क्वेश्चन बेसिकली ईएम वेव से लिया गया है. जब आप किसी कैपेसिटर को किसी बैटरी के थ्रू चार्ज करोगे, उस केस में जैसे जैसे कैपेसिटर चार्ज होगा, उस केस में कंडक्टिंग वायर में फ्लो होने वाली करंट कंडक्शन करंट आईसी और दोनों प्लेट्स के बीच में फ्लो होने वाली करंट डिस्प्लेसमेंट करंट आईडी दोनों इक्वल होंगी. आप कह सकते हैं आईसी इज इक्वल टू आईडी और क्या होगी, dq by dt. और यहां पर चार्ज क्या होगा, किसी भी टाइम कैपेसिटर पर चार्ज क्या रहेगा, q equal to cv. v क्या है, अप्लाइड पोटेंशियल. तो आप लिख सकते हैं c dv by dt. आपको कैपेसिटेंस की वैल्यू क्वेश्चन में दी है 20 माइक्रोफैरड, रेट ऑफ चेंज इन वोल्टेज आपको दिया है 3 वोल्ट पर सेकंड. तो आपके पास क्या रिजल्ट आ जाएगा इसका, 20 × 3 इक्वल टू 60 माइक्रो एम्पियर आपके पास रिजल्ट आ जाएगा. तो करेक्ट आंसर आपके पास हो जाएगा फोर्थ. नेक्स्ट क्वेश्चन 168 क्वेश्चन देखिए. बेसिकली यह क्वेश्चन आपको लॉजिक गेट का क्वेश्चन है. देखिए, इसमें आपको दो स्विच दिए हैं ए और बी, 0 और 1 इसने दो ऑप्शन दिए हैं. 0 का मतलब होता है किसी भी स्विच को ऑफ करना और 1 का मतलब उसे ऑन करना. अगर हम इस एलईडी के टॉप पर देखें +6 वोल्ट है, डाउन पर देखें 0 वोल्ट है. अगर हम इसके बीच देखें तो आपको टोटल वोल्टेज डिफरेंस यहां कितना दिख रहा है, 6 वोल्ट. तो देखिए, आपके पास इसकी बुलियन अलजेब्रा को का यूज करते हुए अगर ट्रुथ टेबल बनाएं तो ट्रुथ टेबल आपके पास क्या बनेगी, जब आपके पास दोनों स्विच ओपन होंगी तो उस केस में इस एलईडी के दोनों एंड पर पोटेंशियल डिफरेंस के कारण इसमें से करंट का फ्लो होगा. मतलब ये ओपन रहेगा, सॉरी, करंट का फ्लो होगा जिसे हम क्या कहेंगे, ये ऑन पोजीशन में होगा. जब दोनों ऑफ हैं उस केस में वाई आपके पास क्या होगा, ऑन. जब आप एक स्विच को ऑन कर दोगे दूसरे को ऑफ रखोगे तो भी एलईडी के दोनों एंड पर पोटेंशियल ड्रॉप 6 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस रहने के कारण यहां पर फिर आप कहेंगे कि ये ऑन पोजीशन में होगा. जब ए ऑन होगा बी ऑफ होगा तब भी ये ऑन है, जब ए आपके पास ऑफ है बी ऑन है तब भी आपके पास ये क्या रहेगा, ऑन रहेगा. लेकिन जब आप इन दोनों को ऑन करोगे तो ये एलईडी क्या आएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा. उस केस में आप कह सकते हैं यहां पर आपके पास शॉर्ट सर्किट होने के कारण पोटेंशियल ड्रॉप क्या रहेगा, 0, जिसके कारण आप कह सकते हैं वाई क्या होगा, 0. तो ये ट्रुथ टेबल किसके लिए होती है, हमें पता है एंड गेट का नॉट है ये, जिसे हम क्या कहते हैं, नेंड कहते हैं. इसका मतलब हमारे पास जो गिवन लॉजिक गेट है वो किसकी तरह होगा, नेंड गेट की तरह. आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 169 क्वेश्चन देखिए. ये बेसिकली फ्लूइड का क्वेश्चन है. फ्लूइड में सरफेस टेंशन और फ्लूइड का एक मिक्स क्वेश्चन है, प्रेशर का और सरफेस टेंशन का कंबाइंड क्वेश्चन है. क्या है, देखिए, ए सॉप बबल हैविंग रेडियस ऑफ 1 मिलीमीटर इज ब्लोन फ्रॉम ए डिटर्जेंट सॉल्यूशन हैविंग ए सरफेस टेंशन ऑफ 2.5 × 10⁻²⁻² न्यूटन पर मीटर. द प्रेशर इन साइड द बबल इक्वल्स एट ए पॉइंट जेड नॉट बिलो द फ्री सरफेस ऑफ वाटर इन ए कंटेनर टेकिंग जी इक्वल टू 10 m/s² डेंसिटी ऑफ वाटर 10⁻³ किलोग्राम पर मीटर क्यूब द वैल्यू ऑफ जेड नॉट. देखिए, किसी भी बबल के अंदर के प्रेशर की बात करें तो किसी भी बबल के अंदर प्रेशर हम क्या लेते हैं, पी इक्वल टू 40 / r. r क्या है, उसकी रेडियस, और t क्या है, उसके लिक्विड का सरफेस टेंशन.
और अगर हम किसी भी लिक्विड में फ्री सरफेस से एच डेप्थ या जेड नॉट डेप्थ नीचे जाते हैं तो उस लिक्विड के कारण वहां जो प्रेशर लगता है, जेड नॉट नीचे जाने पर जो प्रेशर होगा वो क्या होगा, रो जी जेड नॉट। क्वेश्चन में कह रहा है कि ये दोनों प्रेशर इक्वल हैं, आप कह सकते हैं रो जी जेड नॉट इक्वल टू 40 बाय आर, तो आपके पास जेड नॉट क्या आ जाएगा, 40 बाय आर रो जी। आपको वैल्यू गिवन है, टेंशन की वैल्यू आपको दी है 4 इंटू 2.5 इंटू 10 रेस टू पावर माइनस 2 बाय रो आपको दिया है, सॉरी रेडियस आपको दी है इसकी 1 मिलीमीटर, 1 मिलीमीटर मतलब 10 रेस टू पावर माइनस 3 मीटर, डेंसिटी आपको दी है 10 रेस टू पावर 3 और जी आपको दिया है 10। आप इसे सिंप्लीफाई करोगे आपके पास इसका रिजल्ट आ जाएगा, देखिए 10 रेस टू पावर माइनस 3 10 रेस टू पावर माइनस 3 कैंसिल हो जाएगा, आपके पास यहां से बचेगा 10 इंटू 10 रेस टू पावर माइनस 3 मीटर, आप लिख सकते हैं 1 सेंटीमीटर, तो आपके पास करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, इसका फर्स्ट आ जाएगा 1 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 170 क्वेश्चन देखिए, ए डिस्क ऑफ रेडियस 2 मीटर एंड मास 100 kg रोल्स ऑन ए हॉरिजॉन्टल फ्लोर, इट्स सेंटर ऑफ मास हैज स्पीड ऑफ 20 सेंटीमीटर पर सेकेंड, हाउ मच वर्क इज नीडेड टू स्टॉप इट। बेसिकली ये क्वेश्चन रोटेशन मोशन का है, रोटेशन मोशन के क्वेश्चन में इसने पूछा है वर्क डन क्या होगा, हमें पता है रिक्वायर्ड वर्क डन क्या होगा, वर्क डन इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, यहां पर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, फाइनल माइनस इनिशियल, और फाइनली आपको पता है बॉडी को हम रोक रहे हैं तो उस केस में उसकी फाइनल काइनेटिक एनर्जी 0 हो जाएगी, वर्क डन इक्वल टू क्या होगा माइनस इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, और जब भी कोई बॉडी रोलिंग मोशन में होती है उसका वर्क काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, 1/2 mv² 1+k² / r² या नेगेटिव रिप्रेजेंट कर रहा है कि हम उस पर कितना वर्क कर रहे हैं, रिक्वायर्ड वर्क की बात कर रहे हैं, तो इस वर्क की वैल्यू क्या हो जाएगी 1/2 mv². किसी भी डिस्क के लिए हम कह सकते हैं k² / r² की वैल्यू 1/2 होती है, आपके पास क्या रिजल्ट आया 1+1/2, तो आपके पास फाइनली रिजल्ट क्या होगा 3/4 mv². आपको मास की वैल्यू गिवन है 100 kg, मास की वैल्यू 100 kg है, रेडियस उसकी आपको 2 मीटर दी है जिसकी हमें क्वेश्चन में कोई जरूरत नहीं, और स्पीड आपको 20 सेंटीमीटर पर सेकंड गिवन है, इसे आप मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे, आपके पास क्या रिजल्ट आएगा 3/4 × मास आपके पास कितना है 100 kg इंटू वेलोसिटी आपके पास 20 × 10⁻²⁻²⁻² आपके पास फाइनली रिजल्ट आ जाएगा 3/4 × 100 × 4 × 10⁻²⁻². तो फाइनली आपके पास 3 जूल इसका रिजल्ट हो जाएगा, तो करेक्ट आंसर आपके पास क्या रहेगा, इसका थर्ड रहेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 171 क्वेश्चन देखिए, 171 क्वेश्चन देखिए क्या है, व्हेन ए ब्लॉक ऑफ मास m इज सस्पेंडेड बाय ए लॉन्ग वायर ऑफ लेंथ l, द लेंथ ऑफ वायर बिकम l प्लस स्मॉल l, द इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड इन द एक्सटेंडेड वायर इज। ये क्वेश्चन इलास्टिसिटी से रिलेटेड है, जब भी आप किसी बॉडी को किसी वायर से हैंग करोगे उस केस में क्या होगा, देखिए जब इसका मास m है तो उस केस में इस पर लगने वाला फोर्स F इक्वल टू क्या रहेगा आपके पास mg, तो आप स्टोर्ड एनर्जी को लिख सकते हैं U इक्वल टू 1/2 × फोर्स × जो भी उसमें एक्सपेंशन हो रहा है। हमारे पास इस वायर पर लगने वाला फोर्स mg है और एक्सपेंशन हमारे पास उसकी L है, तो स्टोर्ड पोटेंशियल एनर्जी 1/2 mg L हो जाएगी, आपके पास रिजल्ट आएगा, फर्स्ट रिजल्ट हो जाएगा इसका 1/2 mg L। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 172 देखिए, टू सिमिलर थिन इक्वी कन्वेक्स लेंसेज ऑफ फोकल लेंथ F ईच आर कैप्ट कोएक्सियली इन कॉन्टैक्ट विद ईच अदर सच दैट द फोकल लेंथ ऑफ कॉम्बिनेशन इज F1, व्हेन द स्पेस बिटवीन द
two lenses is filled with glycerin, which has the same refractive index mu equal to 1.5 as that of glass, then the equivalent focal length is f2. The ratio f1 ratio f2 will be. देखिए रे ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है, बेसिकली ये लेंस का क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस का क्वेश्चन है. कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस में हम पढ़ते हैं कि जब भी दो लेंस या तीन लेंस आपस में कंटेक्ट में होंगे, उस केस में इक्वालेंट फोकल लेंथ को हम क्या पढ़ते हैं, 1/f इक्वल टू 1/f1 प्लस 1/f2. हमारे पास फर्स्ट उसने कहा है कि टू थिन इक्विकन्वेक्स लेंस हैं जिनकी फोकल लेंथ ईच की एफ है, तो उस केस में जब दो लेंस होंगे तो उस केस में आपके पास फोकल लेंथ नेट क्या होगी, 1/f1 इक्वल टू 1/f प्लस 1/f. तो आप कह सकते हैं f1 इक्वल टू क्या होगा, f/2. क्वेश्चन के सेकंड हाफ में उसने क्या बोला है कि व्हेन द स्पेस बिटवीन द टू लेंसेज इज फिल्ड विद ग्लिसरीन. अब इन दो लेंस के बीच के स्पेस को उसने फिल्ड किया है. When glycerin is filled between both lens, then the combination behave like three lenses, two convex lens and one lens is concave lens. Okay, the radius of curvature of all three lenses is same for each surface and refractive index of material is also same. Therefore, the magnitude of focal length for each lens is same, but it is positive for convex lens and it is negative for concave lens. Therefore, the net focal length 1/f2 is equal to 1/f for first lens plus 1/-f for second lens and plus 1/f for third lens. Therefore, 1/f2 equal to 1/f, f2 equal to f. Then the ratio of f1 and f2 will be f1/f2 equal to f/2/f is equal to 1/2. Therefore, correct answer is 4th. Next question, 173 question. देखिए, the total energy of an electron in an atom is an in an orbit is -3.4 electron volt. Its kinetic energy and potential energies are respectively. देखिए, basically ये question atom से लिया गया है. एटम की जब हम बात करते हैं, जब भी एटम के अंदर किसी इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन की मोशन के लिए हम पढ़ते हैं कि किसी भी ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन की टोटल एनर्जी उसकी काइनेटिक एनर्जी के नेगेटिव के बराबर होती है. ओके, और उस केस में पोटेंशियल एनर्जी की अगर हम बात करें तो पोटेंशियल एनर्जी जस्ट इसकी डबल होती है. तो आप लिख सकते हैं पोटेंशियल एनर्जी के हाफ के इक्वल होती है. ओके, यहां से हम कह सकते हैं हमें उसने टोटल एनर्जी दिया है, काइनेटिक एनर्जी पूछ रहा है, तो काइनेटिक एनर्जी आपके पास क्या होगी, माइनस टोटल एनर्जी, और वो क्या है आपके पास, प्लस 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. ओके, एंड पोटेंशियल एनर्जी की बात करें तो पोटेंशियल एनर्जी इक्वल क्या होगी, माइनस डबल ऑफ काइनेटिक एनर्जी. माइनस डबल ऑफ काइनेटिक एनर्जी क्या आ जाएगा आपके पास, -6.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. तो देयरफॉर करेक्ट आंसर आपके पास क्या होगा, 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंड -6.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. वन फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन इज 174. ओके, सिक्स सिमिलर बल्ब्स आर कनेक्टेड एज शो इन फिगर विद ए डीसी सोर्स ऑफ ईएमएफ ई. आपके पास यह सिक्स बल्ब्स कनेक्टेड हैं एक ई वोल्टेज वाले सेल के साथ, जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस आपको 0 गिवन है. ओके, आप इस स्ट्रक्चर को देखोगे तो क्लियर दिख रहा है कि ये तीनों आपस में क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में. ओके, ये तीनों भी आपस में क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में, और ये टोटल क्या है, आपस में सीरीज में कनेक्टेड है. ओके, इस क्वेश्चन के अंदर पावर का रेशियो पूछा और दो पार्ट दिए हैं आपको. फर्स्ट पार्ट में उसने पूछा कि जब सारे के सारे बल्ब्स ऑन है, और सेकंड केस में वो कह रहा है कि ए सेक्शन में दो हैं और बी में केवल एक ऑन है. ओके, अब देखिए अगर हम टोटल पावर की बात करें तो पावर क्या रहेगा हमारे पास, यहां ई स्क्वायर बाय आर इक्वालेंट. आप इस सर्किट का आर इक्वालेंट चेक करोगे, फर्स्ट केस में क्या होगा, जब ऑल व्हेन ऑल बल्ब्स आर ऑन देन रिजल्टेंट इक्वालेंट रेजिस्टेंस क्या रहेगा, यहां आर आर आर
इन तीनों का पैरेलल में क्या रहेगा, आर बाय थ्री, आर आर आर, और ये भी क्या रहेगा, आर बाय थ्री। तो उस केस में आपके पास इक्वलेंट रेजिस्टेंस आर वन क्या होगा, फर्स्ट पार्ट का आर बाय थ्री, सेकेंड पार्ट का आर बाय थ्री, बोथ आर कनेक्टेड इन सीरीज, तो आप कह सकते हैं आर बाय थ्री प्लस आर बाय थ्री इक्वल टू क्या हुआ, टू आर बाय थ्री। सेकेंड केस में देखिए, सेकेंड केस में उसने कहा है कि इसमें से केवल दो बल्ब्स क्या है, ऑन है, ओके, तो उस केस में तीसरा ऑफ है, हो सकता है फ्यूज हो गया हो, तो उस केस में इनका इक्वलेंट कितना होगा, आर बाय टू, और इस सेक्शन में से केवल एक ही ऑन है, बाकी दो मान लीजिए फ्यूज है, ऑफ है, उस केस में इस सेक्शन में से आर बाय टू और इधर रेजिस्टेंस टोटल आर, तो आर इक्वलेंट आपके पास क्या होगा, आर बाय टू प्लस आर इक्वल टू क्या हुआ, थ्री आर बाय टू। तो उस केस में पावर का रेशियो क्या होगा, पी वन बाय पी टू इक्वल टू क्या होगा, आर टू बाय आर वन, क्योंकि पावर लॉस जो होगा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर इक्वलेंट होगा। R2 आपके पास है 3R by 2 और R1 आपके पास है 2R by 3, तो रिजल्टेंट आपके पास क्या हो जाएगा, 9 by 4, तो रिजल्ट आपके पास होगा P1 ratio P2 equal to 9 ratio 4, तो आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन 175, ये क्वेश्चन EMI का क्वेश्चन है। देखिए, 800 टर्न कॉइल ऑफ इफेक्टिव एरिया 0.05 मीटर स्क्वायर इज कैप्ट परपेंडिकुलर टू ए मैग्नेटिक फील्ड 5×10^-5 टेस्ला व्हेन द प्लेन ऑफ द कॉइल इज रोटेटेड बाय 90 डिग्री अराउंड एनी ऑफ इट्स कोप्लैनर एक्सिस इन 0.1 सेकेंड द ईएमएफ इंड्यूस्ड इन द कॉइल विल बी। देखिए, इनिशियली उसने कहा है कि दोनों की एक्सिस क्या है, कोप्लैनर है, ओके, तो उस केस में आप कह सकते हैं जब कोप्लैनर है उस केस में फाई इक्वल टू क्या होगा आपके पास, एन बी वेक्टर डॉट ए वेक्टर, तो आप लिख सकते हैं उस केस में फ्लक्स क्या होगा आपके पास, एन बी ए कॉस जीरो, तो आपके पास इनिशियली फ्लक्स फाई वन क्या था, एन बी ए, और जब आप इसे 90 डिग्री से रोटेट करोगे उस केस में आपके पास एंगल थीटा 90 डिग्री होगा, तो उस केस में फ्लक्स आपके पास क्या होगा, फाई टू इक्वल टू जीरो। आप कह सकते हैं इंड्यूस ईएमएफ क्या होगा, माइनस डेल फाई बाय डेल टी, माइनस फाई टू माइनस फाई वन बाय टाइम टी, तो आपके पास क्या रिजल्ट आया, एन बी ए बाय टी। हम यहां से वैल्यू पुट करेंगे, आपको नंबर ऑफ टर्न्स 800 दिए हैं, मैग्नेटिक फील्ड 5×10^-5 दिया है, एरिया आपको गिवन है 0.05 और टाइम आपको गिवन है 0.1 सेकेंड, तो आपके पास क्या आ जाएगा रिजल्ट, देखिए इसका 800×5×10^-5 एरिया कितना है, 5×10^-2 और बाय टाइम आपको दिया है 10^-1 सेकेंड। जब आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपके पास अप्रोक्सीमेट रिजल्ट आ जाएगा, एग्जैक्ट सॉरी रिजल्ट आएगा 2×10^-2 वोल्ट, आप लिख सकते हैं 0.02 वोल्ट, तो करेक्ट आंसर आपके पास हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 176, देखिए 176 क्वेश्चन बेसिकली फ्लूइड मैकेनिक्स से है, ओके, क्या गिवन है क्वेश्चन, देखिए, स्मॉल हॉल ऑफ एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन 2 mm स्क्वायर इज प्रेजेंट नियर द बॉटम ऑफ ए फुल्ली फिल्ड ओपन टैंक ऑफ हाइट 2 meters taking z equal to 10 m/s², the rate of flow of water through the open hall would be nearly। देखिए, आपके पास जब भी कोई टैंक फिल्ड है कंप्लीटली किसी भी लिक्विड से या वाटर से, अगर उसके बॉटम पर एक छोटा सा हॉल रहेगा तो वहां से जो फ्लूइड बाहर आएगा उसकी वेलोसिटी क्या होती है, वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स आपने पढ़ा होगा v equal to root 2 g h, और अगर हम यहां से रेट ऑफ फ्लो की बात करें तो रेट ऑफ फ्लो आपके पास क्या होता है, Q इक्वल टू ए वी, ए क्या है इसका क्रॉस सेक्शन एरिया, V क्या है यहां पर वेलोसिटी, तो आपके पास क्या आएगा A×√2gh। आपको एरिया गिवन है 2 mm², इस मिलीमीटर स्क्वायर को आप मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर लीजिए, क्या हो जाएगा 2×10^-6, तो आपके पास क्या आया 2×10^-6 × 2×g की वैल्यू गिवन है क्वेश्चन में 10,
हाइट आपको दी है इसकी टोटल 2 मीटर, तो जब आप इसे सिंप्लीफाई करोगे तो आपके पास ये क्या आया, 4 × 10⁻⁶ × √10। रूट टेन की वैल्यू अप्रॉक्सीमेट 3 point something रहती है, आपके पास इसका रिजल्ट 12.6 के अप्रॉक्सीमेट इक्वल आ जाएगा। तो नियरली रिजल्ट क्या होगा, 12.6 × 10⁻⁶ मीटर क्यूब पर सेकेंड। तो आपके पास इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट 177 क्वेश्चन देखिए। 177 क्वेश्चन इलेक्ट्रोस्टैटिक से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्या है देखिए, टू पैरेलल इनफाइनाइट लाइन चार्जेस विद लीनियर चार्ज डेंसिटीज प्लस लैम्डा कूलम पर मीटर एंड माइनस लैम्डा कूलम पर मीटर आर प्लेस्ड एट ए डिस्टेंस ऑफ 2 r इन फ्री स्पेस, व्हाट इज द इलेक्ट्रिक फील्ड मिडवे बिटवीन द टू लाइन चार्जेस। आपने पढ़ा होगा इनफाइनाइट लाइन चार्ज के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड हम पढ़ते हैं। हमारे पास दो लाइन चार्ज हैं, एक पर चार्ज पॉजिटिव है, दूसरे पर नेगेटिव है। पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड की हम डायरेक्शन की बात करें, मिड पॉइंट पर इस वन वायर के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन पॉजिटिव से बाहर की ओर रहेगी, सेकेंड वायर के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन उसी वायर की ओर रहेगी। दोनों की डिस्टेंसेज इस पॉइंट से आर आर है क्योंकि उसने मिड पॉइंट की बात की है। आपको पता है किसी भी लॉन्ग वायर के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, 2 k λ/r। आप लिख सकते हैं E1 और E2 की वैल्यू इक्वल होगी, क्या होगी, 2 k λ/r, या आप लिख सकते हैं लैम्डा बाय, आपको पता है k की वैल्यू 1/4 πε0 होती है, 2 πε0 r। तो यहां पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, दोनों सेम डायरेक्शन में है तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड E = E1 + E2, तो आपके पास क्या रिजल्ट आ जाएगा, λ/πε0 r, और डायरेक्शन उसकी होगी नेगेटिव वायर की ओर, तो आपके पास रिजल्ट क्या होगा, λ/πε0 r। तो करेक्ट आंसर आपका फर्स्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 178 क्वेश्चन देखिए। बेसिकली ये क्वेश्चन रिलेटिव वेलोसिटी से रिलेटेड है। द स्पीड ऑफ स्विमर इन स्टिल वाटर इज 20 m/s, द स्पीड ऑफ रिवर वाटर इज 10 m/s एंड इज फ्लोइंग ड्यू ईस्ट। इफ ही इज स्टैंडिंग ऑन द साउथ बैंक एंड विशेस टू क्रॉस द रिवर अलॉन्ग द शॉर्टेस्ट पाथ, द एंगल एट विच ही शुड मेक हिज स्ट्रोक्स विद रेस्पेक्ट टू नॉर्थ इज गिवन बाय। ओके, देखिए हमारे पास ये डायरेक्शन दी है उसने, मान लीजिए ये डायरेक्शन हमारे पास नॉर्थ है तो ये साउथ होगी, ये ईस्ट होगी, ये वेस्ट होगी। आपको उसने दिया है कि रिवर का फ्लो टुवार्ड ईस्ट है। ओके, ये हमारे पास कोई रिवर है, इसका फ्लो किधर है, टुवार्ड ईस्ट है, वो साउथ बैंक से नॉर्थ बैंक पर जाना चाहता है और शॉर्टेस्ट पाथ के अलोंग जाना चाहता है, इसका मतलब ग्राउंड के रेस्पेक्ट वो इस पॉइंट से ए से डायरेक्ट बी पॉइंट पर जाएगा। क्लियर, लेकिन ग्राउंड के रेस्पेक्ट वो ए से बी जा रहा है, रिवर के रेस्पेक्ट उसे ए से बी तक जाने के लिए किसी एंगल पर इस डायरेक्शन में जाना होगा। मान लीजिए वो इस डायरेक्शन में जा रहा है, इधर उसका एंगल हमारे पास मान लीजिए थीटा है। उस केस में अगर हम बात करें इस एंगल की, तो हमारे पास ये वेलोसिटी ऑफ मैन विद रेस्पेक्ट टू रिवर है, ये वेलोसिटी ऑफ रिवर विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड है। तो आप स्टिग्नोमेट्रिक से देख सकते हैं साइन थीटा क्या होगा, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर आपके पास क्या है, वी आर जी, हाइपोटेनियस क्या है, वी एम आर। आपको वेलोसिटी ऑफ रिवर क्या दिया है, 10/20 = 1/2, तो थीटा की वैल्यू आपके पास क्या हो जाएगी, 30 degree। तो वो नॉर्थ से किस डायरेक्शन में जा रहा है, इस डायरेक्शन में जाएगा, इसका मतलब नॉर्थ से 30 degree वेस्ट की ओर जाएगा। तो आपके पास करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, इसका थर्ड आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 179 क्वेश्चन देखिए। ग्रेविटेशन से क्वेश्चन है ये, क्या क्वेश्चन है, द वर्क डन टू रेज ए मास m फ्रॉम द सरफेस ऑफ द अर्थ टू ए हाइट h व्हिच इज इक्वल टू द रेडियस ऑफ अर्थ इज। आपको पता है जब भी किसी बॉडी को आप h हाइट तक लेकर जाते हैं, वर्क डन इक्वल टू चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी लेंगे, उस केस में आपके पास क्या रिजल्ट रहता है, mgh/1 + h/r, और क्वेश्चन में आपको गिवन है h = r, तो वर्क डन आपके पास क्या हो जाएगा, mgr/2। तो करेक्ट आंसर आपके पास क्या रहेगा, इसका फर्स्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए,
लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम. लास्ट क्वेश्चन सेमीकंडक्टर से लिया गया है. आपसे एक नॉर्मल इंफॉर्मेशन का क्वेश्चन है. पूछा है फॉर ए पी टाइप सेमीकंडक्टर विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज ट्रू. पी टाइप सेमीकंडक्टर कैसे बनता है? हमें पता है जब हम किसी भी प्योर सेमीकंडक्टर के अंदर किसी भी ट्राइवेलेंट एटम्स को मिक्स करते हैं, डोपेंट करते हैं, उस केस में हमारे पास पी टाइप सेमीकंडक्टर बनता है. सेमीकंडक्टर के पास किसी भी एटम के पास 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं. जब आप उसमें ट्राइवेलेंट को डॉप्ट करोगे, 3 इलेक्ट्रॉन वाले को उसमें डॉप्ट करते हैं, उस केस में आपके पास पी टाइप का सेमीकंडक्टर जो बनेगा उसमें मेजॉरिटी होल्स रहते हैं. तो इसका मतलब इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा देखें. फर्स्ट क्या दिया है, होल्स आर मेजॉरिटी कैरेज एंड पेटावेलेंट एटम्स आर द डोपेंट. फर्स्ट बात इसकी सही थी, होल्स इसमें मेजॉरिटी रहते हैं लेकिन पेटावेलेंट नहीं होगा, इसमें ट्राइवेलेंट रहेगा. नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन्स आर मेजॉरिटी, ये गलत है, इलेक्ट्रॉन्स माइनॉरिटी रहते हैं इसमें, और पेटावेलेंट एटम्स आर द डोपेंट, ये भी इसका रॉन्ग स्टेटमेंट है. इलेक्ट्रॉन्स आर मेजॉरिटी एंड ट्राइवेलेंट एटम्स आर द डोपेंट. सेकेंड हाफ इस स्टेटमेंट का सही है, फर्स्ट हाफ इसका रॉन्ग है. फोर्थ ऑप्शन देखिए, होल्स आर मेजॉरिटी कैरेज एंड ट्राइवेलेंट एटम्स आर द डोपेंट, ये इसका करेक्ट आंसर है. तो करेक्ट आंसर इसका फोर्थ.